अस्सलामुअलैकुम। तो आज मैंने वॉशिंग मशीन बेच के ना तो एक बेडशीट खरीदी, तो मैं आपको वो दिखाती हूँ। तो हम आ गए थे बेडशीट वाली शॉप के ऊपर, क्योंकि मैंने वॉशिंग मशीन बेची थी तो उससे जो पैसे मिले थे मैंने कहा चलो उनको भी ठिकाने लगाना ज़रूरी है, तो वो इधर उधर ही लग जाते हैं। तो हम आ गए थे घर पे, तो मैंने बेडशीट को मैंने कहा सोचा बिछा के देखो कैसी लग रही है, तो अच्छी लग रही थी। तो ज़्यादा उसके पास चॉइसेस नहीं थी, तो बस एक ही दो चार दी थी बेडशीट्स, तो मैंने उसको बस ये वाली चूज़ की थी। बेडशीट बिछाने के बाद मैंने सोचा कि तो आज ना रज़ाइयाँ निकाल दूँ, क्योंकि जो है ना बच्चे भी सर्दी से कुंगड़ रहे थे और हस्बैंड भी, लेकिन जो है ना किसी को तौफीक नहीं थी कि वो रज़ाई निकाले। तो मैंने फिर स्टूल ला के पहले मैंने कहा चेक कर लूँ यहाँ पे है भी कि नहीं। फिर 2 रज़ाइयाँ मुझे नज़र आ गई, मैंने फटाफट से रज़ाइयाँ आओ देखा नत्ताओ निकाली। तो यहाँ पे जो ब्राउन वाली रज़ाई है ना वो मेरे जहेज़ की है, और जो रेड वाली जहेज़ है वो मेरी सासू माँ की है। सर्दी जो है ना बहुत शदीद पड़नी शुरू हो गई है, तो वो बच्चों को जो है बीमार करने का रिस्क जो है ना मैं नहीं ले सकती, क्योंकि जो डॉक्टर के पास पैसे अलग से लगने हैं और जो है परेशानी अलग से।